तो इसके बाद में प्रॉफिट कितना निकलेगा? रेट मिल गया तो 6 लाख का हो गया, 6 लाख का हो गया। कम का मिल गया तो कम हो गया। आराम जी, स्वागत है आज की वीडियो के अंदर। आज हम जानेंगे मशरूम फार्मिंग की, एक बड़े फार्म के अंदर कैसे मशरूम फार्मिंग की जाती है। तो सर जैसे आपने इसमें परार लगा रखी है, हाँ। एक ये आपके झोपड़ी का कितना साइज है? 30 बाई 60 का। 30 अच्छा। बाई 60 का। इसमें कितनी परार लग जावे है? एक में लग जाती है लगभग आधा किलो के अंदाजे। आधा किले की। और ये जो 3 कनाल की पराली, एक कनाल की परार। 3 कनाल की 3 पराली एक झोपड़ी में। ठीक है सर। और आइए अंदर दिखाते हैं आपको किस तरह और इस झोपड़ी में बनाने में क्या क्या चीज लगती है? जैसे एक तो बांस, हाँ, रस्सी, अच्छा, पन्नी, पन्नी ऊपर, पराली, अच्छा। और कौन कौन सी वैरायटी रखते हैं आप यहाँ पे? बटन मशरूम की, बटन मशरूम खाली की? बटन मशरूम, और कोई ऐसी ना वैरायटी? और कुछ नहीं। अच्छा, इसमें बटन मशरूम ही क्यों? कोई अपने खास एरिया में खास बात ये है, बटन मशरूम ही ज्यादा चलता है। ज्यादा चले? दूसरी की हासिल प्रोसेस की दिक्कत है। अच्छा, एक तो वो हो गया एसी कंपार्टमेंट। एसी कंपार्टमेंट में अपना हाथ में हो भाई कैसे टेम्परेचर हाँ, हुआ, तो इसमें थोड़ा क्या किस चीज है इसमें थोड़ा ध्यान देना ज्यादा पड़ता इसमें होगा? ध्यान देना इसलिए जरूरी है, गर्मी हो जाए तो अपने गेट काट खोल दो, अच्छा खिड़की खोल दो इसकी। अच्छा और ठंड ज्यादा हो जाए तो पराली ज्यादा घेर के ना गेट काट बंद कर दो, अच्छा। इसी से मेंटेन हो। अब जैसे इसमें आप बता रहे थे 55-60 हजार में एक झोपड़ी तैयार हो जाती है। हाँ, और ये अंदर का सर कितना में तैयार होगा सारा? ये बड़ा? मतलब, हाँ। ये 2.25 लाख का, 2 लाख का है। 2.25 एक लाख? झोपड़ी का एक झोपड़ी का टोटल मतलब कितना खर्चा लग जाएगा एक झोपड़ी में? एक झोपड़ी में लग जावा है 2.25 और 2.5 से पौने 3 2.5 लाख। से पौने 3 लाख रुपए। और फिर इससे 2.5 से लेबर समेत 3 लाख रुपए पहुंच जाता है। 3 लाख रुपए पहुंच गया, तो इसके बाद में प्रॉफिट कितना निकलेगा? जैसे इसमें नु समझो 6 टन माल निकलेगा, अच्छा, लगभग 6 6.6 टन माल। ठीक है। अगर 100 रुपए का रेट मिल गया तो 6 लाख का हो गया, 6 लाख का हो गया। कम का मिल गया तो कम हो गया। अच्छा, तो ये मत मतलब इसमें जैसे दुगने भी उसके बढ़िया रेट हो तो हाँ, नहीं, दुगने भी मतलब उसके हैं। पूरे तो करे नहीं, दिहाड़ी तो निकला ही निकलेगी, अच्छा घाटा नहीं होगा इस चीज घाटा में? नहीं होगा, पूरे दिहाड़ी निकलवा देगा। जैसे 3 लाख रुपए अपने लगे तो वो 3 पूरे करवा देगा? बिल्कुल पूरे करेगा। 3 पूरे करके मतलब वो 2-4 महीने की दिहाड़ी बचा के देगा। और सर किसान को। जैसे अगर एक सीजन में पूरे ना होए लेकिन बांस है वो तो अपने हाँ, ये तो मटेरियल तो बच गया अपना। हाँ, हाँ। कितने सीजन चल जाओ सर ये बांस बढ़िया? ये 5-7 साल चल जाएगा। 5-7 साल। 5-7 साल। और पराई हर बारी चेंज करना ना, पड़े? पराली हर साल नई चेंज करनी। देखो जैसे अब मशरूम है यहाँ पर, कई जगह नहीं है, कई जगह है। ये कटिंग हो गई अपनी, कटिंग काट हो ली। चुकी है, ये झोपड़ी पुरानी हो चुकी है। हाँ, पुरानी हो चुकी है। देखो आप जैसे देख सकते हो यहाँ पे अभी तैयार भी हो तैयार चुकी भी है हो रखी माल, इसलिए यहाँ पे कटिंग होके ये इतना साइज का कट करते हो? हाँ, ये साइज है, स्टैंडर्ड साइज ये है। अच्छा, देखो जैसे अब अपने इसमें पूरा भर गया है, कटिंग होगी। कटिंग होने के बाद कैसे दोबारा मशरूम निकलती है? जैसे मान लो इसकी कटिंग होगी, हाँ। ये पीस अपन निकाल दिया घुमा के, अच्छा, घुमा के निकाल दिया। इसमें ये जो सफेद सफेद दाने दिखाई दे रहे हैं नीचे, हाँ। इनमें दोबारा मशरूम तैयार होगी अच्छा, अपना आप मशरूम अपने आप होगी। क्या डालना, क्या कुछ पड़ता है? कुछ नहीं, इसी को लेवल कर दो बस। अच्छा, जो ये गड्ढा हो गया नहीं, हाँ, गड्ढे का लेवल किया और तैयार हो गया। हाँ, अपने आप निकले और- आएंगे 1-2 दिन बाद। और इसके अंदर जैसे एक बार ये बैग रख दिया अपन ने तैयार करके, उसमें मशरूम निकाल ली और अपने आप निकलती रहे 3 महीने तक का जो ये हाँ। प्रोसेस होता है। और अपन रेगुलर कुछ नहीं चलेगी ना, रेगुलर चलेगी। और पानी मारना पड़ा इसमें, हाँ, मतलब वो पानी temperature कैसे का वो मारते हैं? जैसे टेम्परेचर का ध्यान रखना है और पानी का नमी किस ढंग से। जैसे एक तो पानी जैसे खुला चलाते हैं या ना, सब से फुहारे से देना पड़ता है? ये फुहारा और- आओ दिखाऊंगा इधर। कितने दिन में देना पड़ता है पानी इसके अंदर? एक दिन छोड़ के एक दिन, एक दिन छोड़ के एक दिन। नमी बनाए रखनी पड़ती नमी है? बनाए रखनी है। जैसे आम फसल को पानी देना हो ना, हाँ। उसी ढंग से इसको पानी देना पड़ता है। तो मतलब इसके अंदर आपने अगर बड़ा लेवल पे करो या छोटा लेवल पे करो, छोटा लेवल पे करो तो एक बंदा जरूर चाहिएगा पानी वगैरह देने के लिए। हाँ, एक आदमी स्पेशल पानी वाला चाहिए, जैसे- इस फुहारे से पानी आता है, अच्छा, अभी तो इससे पानी मारना पड़ता है। अब लाइट नहीं है इसकी। अच्छा, और जैसे काटते कब है फसल को? जैसे किस टाइम, सुबह शाम? नहीं, सुबह तो शाम तक डेली कटाई होती है। अच्छा, डेली कटाई होती है। बड़े फार्मों में सुबह से शाम तक चलती है, जैसे ये एक झोपड़ी है, इस झोपड़ी आगे में कटाई चल रही है। तो थोड़ा ये पूछना चाहूंगा मैं, जैसे पहले आपने पोल्ट्री फार्म की, उसके साथ में क्या करते थे? खेती बाड़ी, खेती बाड़ी, जैसे अपने जीरी जो ये होगी। जीरी है, गेहूं है। अच्छा, और अब उस टाइम ज्वार बाजरा होता है, अब गेहूं जीरी होता है। और अब इसके साथ में क्या करते हैं? अब इसके साथ भी खेती करें, अब इसके साथ में भी खेती, मतलब कि इससे जो वेस्ट निकलता है वो अपना हाँ, अपने खेत में चला खेत में, तो उससे कितनी पैदावार होती है जो नॉर्मल? उससे प्रोडक्शन बढ़ा है। अच्छा, कितना बढ़ जाता है नॉर्मल लगाओ तो? एक तो ऑर्गेनिक फसल होती है, हाँ। और दूसरे 5-7 मन कणक या जीरी फालतू हो, और ऑर्गेनिक होगी तो मतलब भाव भी ज्यादा? रेट बढ़ेगा। अच्छा, फसल चाहे कम हो जाए लेकिन रेट बढ़ गया। रेट बढ़ गया, दोनों चीज में फायदा, साथ में
वो खेती कर रहे हैं तो उसके साथ में ये कर सकते हैं हाँ, आप। ये बिजनेस टाइप हो गया, हाँ। वो खेती हो गई। और इसमें अगर कोई एक झोपड़ी से स्टार्ट करे तो कितना खर्चा आ जाएगा, मतलब एक झोपड़ी में लगभग 3.5 लाख रुपए। 3 लाख रुपए खर्चा आ गया। और स्टार्टिंग में तो जैसे जैसे लगाओ भाई बांस वगैरह लगेंगे, थोड़ा ज्यादा खर्चा लगेगा। ज्यादा पहली साल मतलब पहले साल लग ज्यादा सकता खर्चा है, अगले साल वो बांस का खर्चा बच जाता है। अच्छा, तो जैसे अब आप ये सीजनल है ये इस साइड हाँ, वाला, ये सीजन तो इसके बाद में क्या करोगे इस जगह पे? इस जगह में फिर सब्जी का काम करांगे अच्छा, सब्जी कैसी जो नॉर्मल है? ना, खुपे गाड़ी की, बांस गाड़ी के, अच्छा, और बांस पर चढ़ा जाएंगे इसी में या तोरी इसी जमीन पे। ये इन बांस के ये ऊपर? बांस यूज हो जाएगा खेती बाड़ी में, अच्छा या पराल हटा के अच्छा और बांस बूस पाड़ी के इकट्ठे करके एक साइड में, और ये बांस मार के खाद खूद गिर के इसमें अच्छा, यही खाद आ जाएगा। गाड़ी गई वो खाद गिर के, हाँ। और सब्जी ला जाएंगे बांस से। सब्जी लगा दोगे, उसकी सब्सिडी मिल जाती है फिर। उसकी सब्सिडी कितनी मिलती है जैसे? उसकी 40,000 रुपए पर एकड़। अच्छा, और ये भी कहते हैं जैसे इसमें जो सब्सिडी मिलती है ना एससी वालों को, वो सिर्फ एक बार एक बंदे को मिलती है? 5 साल में एक बार। 5 साल में एक बार। अगर वो दोबारा दूसरा बंदा लेके आए तो अगर दूसरी साल हाँ, चाहिए? दूसरा सर्टिफिकेट चाहिए उसको। अच्छा, दूसरा उसको सर्टिफिकेट एक में। तो जाति प्रमाण पत्र है, अच्छा। और दूसरा इसका मशरूम का सर्टिफिकेट। और इसकी जो ट्रेनिंग लेते हैं वो अपने जींद में यहाँ पे नॉर्मल? जींद में नहीं है, और करनाल करना इसमें सोनीपत या इसमें सोलन। और जैसे बड़ी यूनिवर्सिटी जैसे अपने HAU है, हिसार। हाँ। हिसार नहीं इसका, हिसार भी नहीं है, तो जैसे अपने वो पता करना पड़ेगा भाई कहाँ पे, वहाँ से सर्टिफिकेट लेना पड़ता है इसका? सर्टिफिकेट लेना पड़ा, 2-3 दिन की ट्रेनिंग होती है वहाँ पर। अच्छा, उसके बाद में ही आपको सब्सिडी मिलेगी? हाँ। और जैसे और अगर जनरल वगैरह है उनको नहीं मिलती ना, सब्सिडी? जनरल को नहीं, ये तो इस चीज का भी विशेष खाली ध्यान? SC को दे दी। लेकिन अपने उसमें एसी वाले में मिल जाती है। एसी वाले में कोई भी ले सकता है। एससी वाले में कितनी सब्सिडी मिला अपने? उसमें भी 40% है। 40% अगर सब्सिडी? आप 20 लाख रुपए की लागत दिखावांगे तो हाँ। 8 लाख रुपए सब्सिडी आ जाएगा। अच्छा, ओवरऑल उसमें खर्चा लगाओ तो इसमें उसमें थोड़ा ज्यादा खर्चा भी लगता उसमें है, ज्यादा कॉस्ट। जैसे दिन रात एसी चलते हैं हाँ, दिन तो रात। उसके कितना खर्चा लगता है? जैसे बिजली का खर्च ज्यादा उसमें, बिजली, जैसे भाई वो जो बिजली होती है 24 घंटे वाली, वो शायद 10 रुपए पड़ती है, 8 रुपए कुछ पैसे। 8 रुपए कुछ पैसे वो 1 पड़ती है। लाख रुपए लगभग बिल आता है उसका, अच्छा, एक महीने का? महीने का। महीने का 1 लाख रुपए का बिल आ गया। और अपना ये बीज था 2 लाख रुपए के आसपास का ही बीज है हाँ। गर्मियों में। गर्मियों में थोड़ा प्राइस ज्यादा नहीं जाता जैसे खाद का? ना, खाद का 1 की रेट है। अच्छा, 2 लाख का ये और 1 लाख का बिल आ गया, 3 लाख रुपए तो यही हो गए। हाँ। और अपना 1 लाख रुपए तो 1 महीने का बिल हो गया। हाँ खाद की फसल तो 2 महीने चलेगी। हाँ, वो तो 2 महीने चलेगी। जैसे 2 लाख का हो गया मोटा मोटा खर्चा, 2 लाख का अपना बीज आ गया खाद में। कंपोस्ट हो गया। हाँ, 4 लाख रुपए ये हो गया। और कमरा तैयार करने में कमरा तैयार करने में 17-18 लाख रुपए लगेगा। 17-18 लाख, उसका 40% सब्सिडी मिल जाए, हाँ। 40-50। उसके बाद में ज्यादा प्राइस रहो अपने। गर्मियों में कितनी प्रोडक्शन निकले होगी उसमें? गर्मी में भी 2-2 किलो पर बैग। पर बैग निकले, जितने बैग रखोगे आप उससे अपना अंदाजा लगा के निकाल लेना। तो उसमें सालाना है 6 बारी फसल ले सकते हो आप। हाँ, 5 या 6 फसल ले सकते हैं। उसमें अगर सीजनल से इसमें एक सीजन में ज्यादा मिलता प्रॉफिट या उसमें ज्यादा नहीं, मिलता? सीजन वाले में ज्यादा मिलता है। सीजन इसके- वाले में बिजली का खर्चा कम होता है। अच्छा, बिजली का खर्चा कम हो गया। लाइट जैसे का खर्चा कम ये तो हो गया 3 महीने तो अपने दब के फसल चलती है इसमें। हाँ। 3 महीने 1 और महीना तैयार होने में लग जाए है। हाँ। और 3 महीने लगातार चला है। 3 महीने। 4 महीने खेती होगी। और उससे जैसे 3 महीने इसके कम उसको साथ में जो देखें तो इसमें ज्यादा है, उसमें 3 महीने इसमें ज्यादा है। तो आप क्या बोलोगे, पहले अगर शुरुआत हाँ, करें शुरुआत करो तो कच्चे साइड से करो। कच्चे साइड से, और फिर अपने जैसे जैसे प्रॉफिट हो, ज्यादा मुनाफा हो तो पक्के हाँ, पक्का लगाओ। धीरे धीरे सीख भी जाओगे। हाँ, ट्रेंड भी हो जाए आदमी, और लागत उसमें भी कम रह जाएगी लागत भी कम रह जाएगी और फायदा ज्यादा होगा। फायदा ज्यादा होगा। तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर कुछ भी भाई को ट्रेनिंग लेनी हो, थोड़ा बहुत जानकारी लेनी तो हो डिस्क्रिप्शन में नंबर वगैरह आपका दे देंगे, कांटेक्ट कर सकते हो आप। कांटेक्ट कर सकते हैं आप, जो भी कुछ आपने पूछना। 666 03305। ठीक है। तो भाई सज्जन कुमार, SK मशरूम फार्म जींद।